बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कमाल खिलजी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का ब्लॉग है, सिलाई मशीन की मोटर है, रिपेयर होने आई है। हमें क्या गया है, इसमें थोड़ी सी शार्टिंग है और इसे ऑन करो तो हल्का हल्का सा करंट मारती है। ये चेक कर लेते हैं पहले टेस्ट लैंप से हम अपना। इसमें जो शार्टिंग होती है वो होती है तकरीबन, इसमें जब हम कार्बन डालते हैं देखता हूँ, अगर आपको नज़र आ जाए तो देखिए आता है। वैसे जो शार्टिंग नहीं कर दे रही है, इसको तो खोल के चेक कर लेते हैं कार्बन भी ठीक है कि नहीं। सबसे पहले हमें ये पेज खोलना है। ये कार्बन वाले पेज भी खोल रहे हैं। कार्बन हमने खोल लिया, ये वाले पेज खोल रहे हैं नट। इसमें ये चीज़ शार्ट है, कार्बन वाली जो अटैच हो रही है कंप्यूटर के साथ, ये वाली। गैस लैंप से फिर चेक कर लेते हैं अब दोबारा। ज़रा भी शार्टिंग नहीं है।
कार्बन दोबारा डालेंगे इसमें। रोकी हो 2 मिनट वीडियो। चले चलते हैं जब अब ये बिल्कुल ओके हो गई है। बिल्कुल ओके हो गई है। आज का ब्लॉग हमारा यहीं तक था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें इसे और शेयर करें और दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।